What is bhakti? Anya vilasita sunyam jnana karma adhita vishamana kulena krishna vishivinam bhakti uttama. Especially here, the symptoms of bhakti have been given, especially krishna vishivinam. The cultivation of activities by body, mind, words, the soul, and by transcendental emotions, which are performed exclusively for the happiness or the benefit of Krishna under the guidance of Guru and Vaishnavas. This is called bhakti. While all this was taking place, Bharat was not present in Ayodhya. Therefore, Dasarath Maharaj had left this world. When Bharat returned, astonishing thing, no one would look or talk with Bharat Maharaj. He thought, what happened? He went to his mother. Definitely Dasarath Maharaj, my father, will be there with my mother Kaikeyi. But he saw that Kaikeyi was wearing white cloth, and in her part of her hair there was no sindoor. He asked, where is father? She said, he has gone to heaven. And where is Ram? He has gone to the forest. How this happened? Kaikeyi said, I arranged everything. I did this for you. Therefore, Bharat became very angry. You are not my mother. Actually, you are a demon. And Satrughna, when he heard, became very angry with the hunchback, Mantara, and went and beat her once and went to kill her. But Bharat stopped her. Bharatji said, Ram is like my father. How I can take possession of the kingdom from him? Therefore, he took the whole army and all the citizens and went to meet Ram in the forest. When Lakshman saw Bharat at the head of the huge army, then Lakshman took his bow and arrow, and in an angry mood he went to fight with Bharat. Then Ram asked, where are you going? I will finish Bharat and no one can save him. Then Ram said, I know that you have power to kill Bharat, but you should do everything with a cool mind and after considering all aspects. It is impossible that Bharat has any selfish motives. You do not know Bharat, but I know him. Therefore, Bharat came along with Valmiki and two or three others, Vasistha Rishi, and he begged for Ram to take the kingdom back. When Lakshman saw the mood of Bharat, then Lakshman also begged forgiveness at the feet of Bharat. I have made offense to your lotus feet. There one huge Dharma Sabha, one religious council was called. Bharat asked to Kausalya Mala, I know that Ram must accept your order. Therefore, if you instruct Ram to return back to Ayodhya to be king, he will definitely accept. He cannot go against your words. Mother Kausalya said, how I can say such a thing? Because Ram, he has his marjada as the maintainer of religious principles. But Bharat is also like an ocean of prem. Sometimes the Himalaya may be covered by the ocean, but still the Himalayas will not move 1 centimeter from their fixed position. In the same way, Bharat's love for Ram is like an ocean. It completely covers and controls Ram, but still Ram will not move from his marjada, his strict self-imposed principles. Then Bharat asked, am I wrong to ask such a thing? But Kausalya, she said, I cannot ask Ram to return and go against the order of his father. Then Bharat ji asked Vasistha Rishi, you are the guru of Ram, therefore if you give any instruction, Ram must definitely follow. But Vasistha also, he could not give an answer. Oh Bharat, your prem is so powerful, I cannot decide what to do. Should I do this or should I do that? Therefore I am in some type of illusion, some moha. Therefore you should ask Janak Maharaj. He is a Brahmashi. He has no illusion like I do. Therefore Bharat asked to Janak Maharaj, oh Janak Maharaj, you like that your daughter will move in the forest with bare feet. Therefore you should order Ram to return to Ayodhya and be king with Sita. Therefore the next day the assembly was called. On one side was Ram, Lakshman, Sita. On one side were the citizens. On another side were all the mothers. On another side were the rishis who were observing everything. And Bharat Maharaj said,
The dynasty of Raghu is in big trouble. And only Janak Maharaj is expert enough to extricate us from our present difficulties. Please tell us what we should do. Janak Maharaj said, by the mercy of Shankar, according to his mercy, I will give an answer. But will everyone accept my words? Therefore, Ram and Bharat and everyone agreed, whatever you say, we will accept. Therefore, Janak Maharaj said, definitely Bharat Maharaj is the winner. Everyone became very happy. Hari Bol. That means definitely that Ram will now return back to Ayodhya. But then Janak said, but there is one consideration. Prema also has its fixed discipline, its marjada. Prem only gives. Prem never takes anything. Therefore, Bharat, you should ask, what does your Ishtadev want? How I can please him, how I can fulfill his desire, this is called prema. Then Bharat became astonished. Really, Janak Maharaj, you are my guru. Today you opened my eyes. Since now I am only thinking, I want Ram to be king. I want Ram to go back to the forest. I want this. But I never ask, what does Ram want? Therefore, Bharat Maharaj asked Ram, what do you want, how I can please you? Then Ram said, this kingdom is mine, but for 14 years you will rule it as my representative. And after 14 years in the throne, I will come back and reclaim my kingdom. Therefore Bharat wept, oh, I cannot sit on the throne. Therefore give me your shoes. Your shoes will rule a throne. Sandals, wooden sandals. I cannot sit on the throne in Ayodhya. Instead, I will go to one village, Nandigam, and I will also take Vanaprastha. I will also mat. I will also dread my hair like a rishi. I will also live off roots and fruits of the forest. I will not be in the position of king. And every day I will ask instructions from your shoes. But if you are 1 second late from returning from the forest, then I will enter the forest, I enter the fire and leave my life. Give up my life. Therefore, he took the shoes of Ram on his head and returned back to Ayodhya. Satrughna was put in charge of service of mother and father and the queens. So this was the seva of Bharatji. Shri Rāghava Rājā Rāghava
Oh, no.
Thank you.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
वे लोग क्या करते हैं, अपना स्वार्थ
पेट पूजा, दूसरों का पीड़न और हिंसा, शत्रुता, ये सब के द्वारा और लुंठन इत्यादि के द्वारा, जबकि अपना स्वार्थ अपना मतलब को देखते हैं, ऐसे लोगों के नजर में भगवान का दर्शन कभी होता ही नहीं है और ना ही वे दर्शन कर पाते। परंतु जब ऐसे दुष्ट राक्षस लोग जबकि भक्तों के प्रति उत्पीड़न करना शुरू कर देता है, अत्याचार शुरू करता है, ये सब देख करके भगवान श्री हरि स्वयं ही अवतरित हुआ करते। इसलिए अष्टाविंशति वैवस्वत मन्वंतर के, जबकि ब्रह्मा जी के एक दिन में वैवस्वत मन्वंतर के अष्टाविंशति युग के त्रेता में स्वयं भगवान श्री हरि, जो कि श्री राम रूप में स्वयं, जो नित्य साक्य धाम में विराजमान है, वे स्वयं अपने पार्षद परिकरों के साथ में अवतरित होते हैं। इसलिए श्रीमद् भागवत जी में वंदना की है, ध्येयं सदा परिभव भवन्नम अभीष्ट दोहम, जो कि समस्त भक्त जनों के अभीष्ट देवता हैं, दोहम अभीष्ट प्रेम संपत्ति को देने वाले, प्रदान करने वाले, और स्वयं भगवान श्री हरि भक्तों की प्रेम सेवा को ग्रहण करने के लिए स्वयं दौड़ करके स्वयं ही आ जाते हैं। इस प्रकार की जो ध्येयं सदा परिभव भवन्न, जो समस्त प्रकार के दुख क्लेश आते, उनके दर्शन जनित जो विरह है, इस विरह आरती को प्रशमित करने के लिए प्रभु स्वयं अवतरित होते। जो कि परिभवन्नम अभीष्ट दोहम भित्यार्थी अहम प्रणत पाल भवाब्धिपूतम, ब्रह्मा शिव आदि बड़े बड़े जोगिंद्र मुनिंद्र गण, बड़े बड़े ऋषि गण, जो कि उनके सभी सेवक भृत्त बन करके प्रार्थना करते हैं, ऐसे स्वर्णागत जनों के प्रति जो अपार अनुग्रह कृपा करुणा कहने के लिए स्वयं भगवान श्री हरि अवतरित होते हैं, वंदे महापुरुष ते चरणार विंद, ऐसे महान पुरुष जो कि भगवान श्री हरि और युगों में और समय में मानव कुल में जो कि मनुवंश में अवतरित हुए हैं, कहीं देवताओं के कुल में आए हैं और प्राणियों के वंश में भी, प्राणियों के कुल में भी भगवान श्री हरि अवतरित हुए हैं, जदा कदा आए और गए, आए और साथ ही साथ कुछ न कुछ अपना काम समाधान किया करते हुए साथ ही साथ निकल गए, अधिक देर तक रहे नहीं। परंतु भगवान की ऐसी अपार करुणा है, जो कि संसार में विख्यात हुआ दो मानव वंश, एक सूर्य वंश और दूसरा चंद्र वंश, इन दोनों वंश के जो भक्त जन हैं, उनकी भक्तों की आरती भावना भक्ति को देख करके भगवान ने अपार करुणा करुणा लाए, जो कि करुणा करते हुए स्वयं अवतरित हुए हैं, सूर्य वंश में आए हैं, महाराज दशरथ के पुत्र के रूप में अवतरित हुए हैं। इस प्रकार जो कि श्रीमद् भागवत जी में वंदना करते हुए यह कहा, वंदे महापुरुष ते, जो महान पुरुष समस्त जीवों के जो अंतर्यामी, जो काल रूप में है, जो सबके नियामक है, सबके परिचालना करने वाले, और ऐसे प्रभु लीलामय श्री हरि जीवों के प्रति अपार करुणा करके अपनी करुण वरुण लीलाओं को जगत में प्रकाशित करने के लिए स्वयं भक्तों के सामने उपस्थित हुए हैं, ऐसे जो महान पुरुष, हम उनके चरणों में वंदना करते हैं। और श्री सुखदेव जी महाराज श्रीमद् भागवत कथा के प्रसंग में श्री परीक्षित जी को दो अध्याय में राम कथा का श्रवण कराया, जिसमें गुरुवर थे गुरु के लिए अर्थात पिता दशरथ की आज्ञा का पालन करने के लिए जिन्होंने वन में प्रवेश किया,
और आपने ये कथाएं सुनी हैं जहां विश्वामित्र जी की प्रार्थना थी कि हमें दोनों बालक चाहिए, उन दोनों बालकों को राम लक्ष्मण को लेकर के गए और जाकर के परीक्षा करते हुए उनको अस्त्र विद्या दी, सारे अस्त्र विद्या सिखलाते हुए द्वारका का ताड़का का वध करवाया। इस प्रकार निशाचर राक्षसों से यज्ञ भूमि की सुरक्षा हुई। फिर मिथिला में जाकर के जनकपुरी में सीता जी का पाणि ग्रहण किया। उसके पश्चात सभी भाइयों के साथ में जबकि अयोध्या में प्रवेश किए, स्वागत अभिनंदन आदि के द्वारा बड़ा समारोह मनाया गया। और उसके पश्चात गुरुवर थे जो गुरु पिताजी के आज्ञा अर्थात पितृ सत्व पालन के वाहन है, जो कि स्वयं वन में प्रवेश किए, 14 वर्ष के लिए वनवास को स्वीकार करते हुए वे जीवों की और देवताओं की समस्त प्राणियों की सुरक्षा संरक्षा के लिए उन्होंने राक्षसों का विनाश करने का संकल्प लिया और वनवास को स्वीकार की। इस प्रकार जो कि लंकाधिपति राक्षस राज रावण, जिसको श्रीमद भागवत में श्री सुखदेव जी महाराज कहते हैं लोक रावण रावण, कि वो रावण कौन था जो कि संसार को रुलाने वाला, जिसने सारे संसार को रुलाया, सबके आंखों से पानी बहाया, ऐसा एक व्यक्ति, उसका नाम है रावण। वो लोक रावण रावण राक्षस राज रावण जो कि लंकापुरी में सोने की लंका बना ली और सारे देवताओं की जो स्त्रियां और अवसराएं बड़ी बड़ी सुंदरी स्त्रियां और देवताओं देवियों को भी हर करके लाया और उनके साथ में निवास की, जिनके 1,00,000 पुत्र 1,00,000 पुत्र 1,00,000 नाते और पूर्ण स्ववंश के साथ केवल अहंकार अभिमान के शिखर पर पहुंचे, पहुंचने के कारण उस रावण का विनाश हुआ। दूसरी बात, जबकि रावण वह जानता था कि भगवान श्री हरि जो है राम रूप में आए हैं, पर उनके पास में सबसे बड़ी शक्ति है सीता देवी, और इस सीता देवी के कारण ही पूर्ण ब्रह्म सर्वशक्तिमान बने हुए हैं, कि पूर्ण ब्रह्म की शक्ति को यदि हम छीन लें और उसको अपने मुट्ठी में बस में कर लें तो मैं पूर्ण शक्ति के अधिकारी बन जाऊंगा, मैं भी ब्रह्म पूर्ण ब्रह्म बन जाऊंगा, ऐसे दुष्ट रावण का यह विचार था। इसलिए उस शक्ति को हरण करने का प्रयास किया और उसने भरसक प्रयास कर दी, सारी लंकापुरी को और सारी सेनाओं को, सारे विद्या बुद्धि अस्त्र शस्त्रों को सब को झोंक डाला, दे दिया। इस प्रकार रावण ने भगवान की शक्ति को हरण अपहरण करना चाहता, तो ऐसे जो है तो भगवान श्री हरि श्री राम रूप में तत्व सुदूर सुरेव सिद्ध राज्य लक्ष्मी, जो देवताओं के भी वांछनीय राज्य लक्ष्मी संपदा और राज्य वैभव, इस सब को छोड़कर भगवान श्री राम जो कि वन में प्रवेश किए और सर्वत्र भ्रमण करते भी जीवों पर अपार करुणा की, धर्मिष्ठ आर्य वचसा जगाद रन्नम, आर्य वचन पिता दशरथ जी के वचन को जो कि पालन करने के लिए वे जगाद रन्नम वन में प्रवेश किए और उसके साथ ही माया मृगम दहिते सीतमन्न धाव, उनकी प्रिय दैता जो कि सीता देवी, ऐसे सीता देवी के लिए जो कि ये माया मृग जो कि ये सोने का हिरण बन करके आया और उसके पीछे चलते हुए जबकि इधर से छाया सीता का रावण ने हरण कर दिया, और उस समय उनके विरह में व्याकुल होकर चलते हुए जीवों के प्रति अपार करुणा का मार्ग प्रदर्शन किया और अपार करुणा का वर्षण करते हुए सभी पर कृपा करते हुए लंकापुरी पर पहुंचे और जाकर के वहां उन्होंने लंका का विजय किया। और दूसरे ओर से अर्थ करते हैं माया मृगम, जो जीव माया में अज्ञान में अंधकार में फंसे हुए हैं,
ऐसे जीवों के प्रति अपार करुणा करते हुए भगवान श्री राम ने जो कि मर्यादा की स्थापना की और अपने जीवन में आदर्श को दिखलाते हुए जीवों की संसार गति किस प्रकार होती है और इस माया मोह को छोड़कर जबकि प्रत्येक जीव अपनी ओर आकर्षित हो इसलिए उन्होंने ऐसी करुण वरुण लीलाएं की। श्री सुखदेव जी महाराज कहते हैं भारत भूमि में आज विश्व भर में कोने कोने में ऐसा कहीं स्थान नहीं जहाँ राम कथा नहीं होती हो और उन कथाओं के द्वारा सबका पाषाण हृदय भी विगलित हो जाता है और सभी भक्ति में इस प्रकार अनुप्राणित हो जाया करते हैं। ऐसे ही वंदे महापुरुष ते चरणारविंदम ऐसे महान पुरुष भगवान श्री राम जी के चरणों में उनके स्वपरिकर श्री राम जी के चरणों में हम सभी लोग वंदना करते हैं नमन करते हैं मंचा करो त्रिभुवन के पास परीक्षित महाराज जी ने सुखदेव गोस्वामी से पूछा सतयुग में किस रूप में उनका वर्ण क्या होता है उनका नाम क्या होता है उनकी उपासना कैसी होती है ये बतलाई। फिर त्रेता युग के लिए पूछा फिर द्वापर युग के लिए पूछा और अंत में कली के लिए पूछा। ये जो श्लोक है किसके लिए है कलयुग में जो अवतार होगा उसके लिए है। ऊपर से दिखता है रामचंद्र जी का किंतु रामचंद्र तो त्रेता में हो गए हैं इसलिए विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर जी ने इसका महाप्रभु के पर अर्थ दिखलाया। श्याम बोलो तो इसका महाप्रभु के अर्थ में कैसे लगेगा संक्षेप में बोलो।